एक दिन एक बच्चा अपने पिता के साथ जंगल में घूम रहा था, जहां उसने देखा कि एक शेर ने हिरण का शिकार किया। उसे देखकर बच्चे को बहुत दया आई और उसने अपने पिता से कहा, पिताजी, हमें इस हिरण को बचाना चाहिए। पिता ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, बेटा, अगर तुम हिरण को बचाओगे तो शेर भूखा रह जाएगा। हर स्थिति के दो पहलू होते हैं, एक का भला करते समय दूसरे का नुकसान होता है। हमें सोचना होगा कि सही कर्म क्या है। समय बीतता है और कहानी मोहन नामक एक युवा की ओर बढ़ती है, जो गुरुकुल में पढ़ने गया। वहां उसे सिखाया गया कि हमेशा दूसरों की मदद करनी चाहिए। शिक्षा पूरी करके लौटने के बाद मोहन हर किसी की मदद करने लगा। वह दूसरों के काम में इतना डूब गया कि अपना काम भी छोड़ देता था। एक दिन उसने कुछ युवकों को अपना मजाक उड़ाते हुए सुना कि वह मूर्ख है क्योंकि वह हर किसी की मदद करता है। यह सुनकर मोहन दुखी हो गया और उसने ठान लिया कि अब वह किसी की मदद नहीं करेगा। उसका स्वभाव देखकर गांव वाले और उसके माता पिता हैरान हो गए। उन्होंने मोहन को एक बुद्ध भिक्षु के पास ले जाने का निश्चय किया। वहां पहुंचने पर मोहन ने देखा कि एक औरत भिक्षु को भला बुरा कह रही थी, फिर भी भिक्षु शांत थे। बाद में वही औरत अपने बीमार बेटे के लिए भिक्षु से मदद मांगने आई और भिक्षु ने बिना किसी शिकायत के उसकी मदद की। यह देखकर मोहन ने भिक्षु से पूछा, आपने उसी औरत की मदद क्यों की जो आपको बुरा भला कह रही थी? भिक्षु ने मुस्कुराते हुए कहा, सच्चा कर्म वह है जिसे बिना किसी अपेक्षा और बिना किसी द्वेष के किया जाए। जब हम बदले की उम्मीद रखते हैं तभी दुख होता है। कर्म का सिद्धांत यह है कि हमें उतनी ही मदद करनी चाहिए जितनी हम सहन कर सकें, ताकि बाद में हमें पछतावा न हो। भिक्षु की बातों ने मोहन के दिल में गहरा प्रभाव छोड़ा और उसने समझा कि सच्चा कर्म निःस्वार्थ होता है, जो किसी भी प्रतिदान की इच्छा से परे होता है।